वो तो आज हम बनाने वाले हैं बच्चों फायर ट्रक। ये फायर ट्रक किस काम आता है आपको पता है बच्चों? ये आग बुझाने के काम आता है। तो चलिए आज हम इसको बनाते हैं और आपको बनाना सिखाते हैं। अगर आप बना सकते हो तो बच्चों हमारा साथ दीजिए और ये फायर ट्रक बनाने में हमारी मदद कीजिए। तो चलो बनाते हैं। सबसे पहले क्या लगाते हैं? चेयर लगाते हैं। सबसे पहले हम चेयर लगाकर देखते हैं। चलो स्टार्ट। चेयर नहीं लग रही। अब क्या लगाएं बच्चों बताओ? पहले अब व्हील भी नहीं लग रहे। अब वाटर टैंक लग गया बच्चों। अब ये भी नहीं लग रहा। ओहो ये भी नहीं लग रहा। वो टूल बॉक्स लग गया। अब क्या लगाएं? केबिन आ गया। केबिन लग गया। तो बच्चों और बताइए। चेयर लग गई। बच्चों और बताओ। ये भी नहीं लग रहा। तो क्या लगाएं? अब क्या लगाएं? ओ गेट लग गई। ओ सेकंड गेट भी लग गया। ओह व्हील विंग्स भी लग गए। इधर के व्हील विंग्स भी लग गए। ओ बच्चों हमने बना दिया कंप्लीट। ओहो ओहो बच्चों तो हम चलते हैं सिटी मार्केट। टिक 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 टिक। कहाँ पर आग लगी? हमको अभी कॉल आई थी। चलो चलते हैं। अगर आगे खाना पीना का बंदोबस्त होगा तो हम खाना भी खाएंगे। तो बच्चों आप बताइए क्या खाते हो खाने में? आप बताइए क्या खाते हो? नहीं आप खाते नहीं होगे। आप ओनली मिल्क पीते होगे। नहीं ओनली मिल्क नहीं पीते बच्चों। नहीं बनाना खाते हैं और बहुत सारी ऐसी फूड्स हैं जो खानी हैं। ये देखिए यहाँ पर आग लगी हुई है। बच्चों आग बुझाते हैं। तो आप आग बुझाने में हमारी मदद कीजिए। चलो हम यहाँ पर आग बुझाते हैं। पानी डालो छर छर छर। पानी डालो छर छर छर। आग बुझाओ छर छर छर। ये हमने आग बुझा दी। हमने आग बुझा दी। हमें स्टार मिल गया बच्चों। अगर आप आग बुझाओ तो आपको भी एक स्टार मिलेगा। हम आपको भी स्टार दिलाएंगे बच्चों। तो बच्चों बताओ क्या करना है? आप खाने में क्या खाते हो? आप बताओ। ओनली मिल्क पीते हो या फिर आप जंक फूड खाते हो या चॉकलेट्स खाते हो? क्या खाते हो? ओ ये तो ऊपर चढ़ रहा है। वाह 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 वाह। ओ फायर ट्रक अपना काम करके आ गया। तो बच्चों आप चॉकलेट्स खाते हो? यस आप चॉकलेट्स खाते हो। आपको चॉकलेट ज्यादा पसंद है। आप भी मिल्क पीते हो, चॉकलेट्स भी खाते हो। तो चलो बच्चों बाय बाय। कल मिलते हैं। टाटा।